दोस्तों ये है हरियल। ये एक कबूतर की प्रजाति में होता है हरियल, और कहा जाता है कि ये ज़मीन पर कभी भी पाँव नहीं रखता। अब आप कहोगे कि ज़मीन पर पाँव नहीं रखता तो मेरे पास कैसे आ गया, तो ये ज़्यादातर पेड़ों पे रहती है। और अभी मेरे पास इसलिए ये आ गया है क्योंकि ये बीमार था, इसलिए ऊपर से आके गिरा था। अब कैसे गिरा था वो तो मैंने देखा नहीं था, हमारे पास वाले घर में पड़ा हुआ था तो मैं घर पे लाया, इसको अभी पानी वगैरह पिलाया था और इन कबूतरों के साथ छोड़ा है। हालांकि इसने इनसे लड़ा नहीं है, ये दूरी अकेला ही रहा है अभी, और आगे इसका जो भी अपडेट होगा मैं आप लोगों को ज़रूर दूंगा।